Akash ji, your phone is ringing. हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है राकेश और मैं अपने यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का स्वागत करता हूँ। फ्रेंड, तो मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ कि रिंगटोन अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाए। तो फ्रेंड, ज़्यादा बात ना करते हुए चलते हैं अपने वीडियो की ओर। तो हम खोलेंगे सबसे पहले प्ले स्टोर खोलने के बाद इसमें लिखेंगे FDMR। ऐप का नाम है FDMR। तो करेंगे उसे सर्च। आप कर लेना है इंस्टॉल, क्योंकि मेरे में पहले से इंस्टॉल है। तो मैं इसे ओपन करता हूँ। आप इस ऐप के जरिए कोई भी रिंगटोन बना सकते हैं, कोई भी। तो दूसरा वाला है ये, इसी पे हम लोग करेंगे क्लिक। आकाश लिख देंगे बस, फिर ये सर्च वाले ऑप्शन पे कर देंगे हम लोग क्लिक। तो यहाँ पर आ गया, देखिए बहुत सारा। तो मैं यहाँ पर कोई कर देता हूँ, इसमें से कोई भी। आकाश रिंगटोन पे। तो आपने इस पे क्लिक करेंगे, क्रोम में ले जाएगा आप लोगों को, या जो ऑप्शन रहेगा आपका वहाँ पे चले जाइएगा आप लोग। गूगल ब्राउज़र बहुत सा फीचर आएगा। तो फ्रेंड आ गया है। तो फ्रेंड सिंपली से हम लोग सुनते हैं, इसे कोई सा को स्लाइड करके ऊपर जाते हैं। देखिए यहाँ पर सुनते हैं। Akash ji, your phone is ringing. तो फ्रेंड, आप लोगों ने सुना है कितना अच्छे से बजा। तो अगर हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले एंड तमाम दोस्तों में शेयर कर दे। तो फ्रेंड, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। अगर आप लोगों को सेव करना है इसे, तो यहाँ पर सेव रिंगटोन पे करेंगे हम लोग क्लिक। देखिए क्लिक कर दिए, अभी होगा, हो रहा है। थोड़ा मेरा नेट स्लो है, इसके लिए सॉरी। तो फ्रेंड, अगर आप लोगों को ऐसा, अगर इसका बस ओनली रिंगटोन चाहिए तो कमेंट में बताएं।